Hello and welcome everyone. My name is Surabhi Nigamtula. This series is called Success Stories with Surabhi. So let me give a quick introduction to this series. So ये introduction, ये series है क्या? ये series है उन लोगों के लिए जो कभी mango people थे, यानी common इंसान, आम आदमी, लेकिन उन्होंने अपनी मेहनत से और एक success के उस मुकाम पे पहुंचे हैं, जिससे लोग दूर से देखते हैं और कहते हैं, वाओ, ऐसा इन्होंने क्या किया? तो इस सीरीज में हम ये देखने वाले हैं कि ऐसा वो क्या करते हैं और उनकी कहानियां क्या हैं, उनकी स्टोरीज क्या हैं। तो लेट मी वेलकम करुणाकर हरी, हु इज हेडिंग द फंक्शन इन एसआर ऑयल इन यूके। सो लेट्स वेलकम करण। करण, व्हाई डोंट यू इंट्रोड्यूस योरसेल्फ? फर्स्ट ऑफ ऑल, वेलकम ऑन द शो, थैंक्स फॉर कमिंग। अ राउंड ऑफ अप्लॉज फ्रॉम माय साइड टू यू। व्हाई डोंट यू इंट्रोड्यूस योरसेल्फ टू द व्यूअर्स? Yeah. Hey, Surabhi, thank you very much for having me over on this show. And yeah, so just as an introduction, mera naam Karan Hari hai aur main Mumbai ka hu. Mera janm Mumbai mein hua tha. I belong to a family of, you know, my parents, unhone 1960s mein love marriage kiye the, to mere mom Tam Brahmin hai aur mere father Malayali hai. To main hamesha logon se kehta hu ki dono ke beech mein ka jo sabse bura cheez hai wo sab mere mein hai. Okay? I did my schooling in a suburb in Mumbai called Andheri. It was a co-ed school. I really loved going to a co-ed school. I had my initial crushes and girlfriends, you know, when I was a six-year-old, seven-year-old kid. I then went on to graduate. I took up science. I did BSc in microbiology, Bhavans College, Andheri. Maine apna graduation kiya. और उसके बाद यू नो उस टाइम हमारे टाइम में सब बच्चों की यही चाहत थी कि कभी ना कभी वो अब्रॉड जाए. तो मैंने भी कोशिश की अब्रॉड जाने की. मैंने वो उस वक्त जीआरई टोफल एग्जाम लिखा और मुझे यूएस से दो यूनिवर्सिटी से बुलावा भी आ गया, स्कॉलरशिप भी मिले. लेकिन उस वक्त मेरे पिताजी जो एक यू नो ही यूज्ड टू वर्क फॉर इंडियन ऑयल, ही वॉज वर्किंग फॉर एन ऑयल कंपनी, उन्होंने मुझसे कहा कि बेटा देखो वन वे का एयर टिकट मैं दे पाऊंगा शायद, उसके आगे तो मैं कुछ हेल्प नहीं कर पाऊंगा. और मैं एकदम खुश हो गया. मैंने कहा यार इतना अच्छा स्कोर मिला, सब कुछ मिला, लेकिन मैं फॉरेन पढ़ने नहीं जा सकता. तो उस वक्त मैंने एक डिसीजन ले लिया कि चलो अभी कुछ ना कुछ यही करते हैं. तो मैंने एक साल का पैथोलॉजी कोर्स किया. कुछ टाइम मैं ब्रीच कैंडी हॉस्पिटल में एज अ पैथोलॉजिस्ट आई वॉज प्रैक्टिसिंग. एंड देन आई थॉट दैट यू नो लेट मी गो एंड डू समथिंग डिफरेंट. एंड आई स्टार्टेड डूइंग माई मास्टर्स. I enrolled for doing MSc in microbiology, and before long I decided that you know padhai wadhai karna theek hai lekin paise hona logon ke liye, you know, paisa hona bahut zaruri hai. So I applied for jobs, and in 1987 I had the option to either join Bharat Petroleum jo ki ek state oil company thi, ya to NABARD jo bank tha. Kyunki mere pitaji oil company mein the to maine oil company join kiya. और जब मैंने ज्वाइन किया मैंने सोचा था दो साल मैं खूब पैसे बनाऊंगा और फिर मैं फॉरेन जाऊंगा पढ़ने के लिए. लेकिन ऐसा हुआ नहीं. जो देवी सरस्वती छूट गई वो छूट गई. फिर तो लक्ष्मी के पीछे ही भागदौड़ चालू हो गए. और या एंड देन आई वर्क्ड. सो आई स्टार्टेड वर्किंग व्हेन आई वाज 21 एंड अ हाफ, एंड फॉर द लास्ट 34-35 इयर्स बस दैट्स व्हाट्स गोइंग ऑन. वाओ, lovely, such an amazing journey, I would say. Because so fir Karan, success aapke liye kya hai? You know, abhi jab bhi aap mujhse aise poochte ho to mujhe wo koi to film, ab mujhe film ka naam yaad nahi hai, lekin wo film mein kisi ne, I remember a dialogue in a movie which said that you know jo dil ka sachcha hai aur dimag ka sahi, dimag mein sahi kaam karta hai, dimag se sahi kaam karta hai, wahi banda successful hota hai. See, success is very relative, you know. I always think that success is a very relative term. So in today's age and time, you know, just being alive and being healthy is success. Making sure that people around you are conducting yourself in a way such that people around you are healthy and safe is success. If you ask a toddler, ek chote se bacche ke liye jab wo pehla kadam leta hai bagair kisi cheez ko pakde, तो उनके लिए वो सक्सेस होता है.
जब आप स्कूल में जाने लगो तो पहला दोस्त बनाना क्लास में, यू नो, किसी के साथ दोस्ती करना, वो सक्सेस है. क्या है? तो सक्सेस इज वेरी वेरी रिलेटिव. अब मैं जब 55 साल का हो गया हूं तो मुझे ऐसा लगता है कि सभी चीजों को, लाइफ के सभी चीजों को एक साथ समेट लेना, ये एक सक्सेसफुल, यू नो, दिस इज व्हाट आई कॉल सक्सेस. तो अगर मैं इसका एक उदाहरण दूं तो मैं ये कहूंगा कि यू नो, इफ यू लुक एट द व्हील ऑफ लाइफ, यू नो, आवर लाइफ इज लाइक अ व्हील. You know, so if you look like a, yeah. if you look at the wheel of life and you plot 6 or 7 things that are important to people in life, जैसे हमारा career हो, पैसे हो, relationships हो, hobbies हो, entertainment हो, तो अगर हम ये सब areas ले और अगर हम लोग 0 to 5 इस area में अगर plot करें कि आप आज कहाँ पर हो, और अगर हम graph plot करें तो हम देखेंगे, अक्सर हम क्या देखते हैं कि मैं career में 5 हूँ लेकिन रिलेशनशिप्स में 2 हूँ, पैसे के मामले में 3 हूँ. और जब हम सब चीजों को ज्वाइन करते हैं तो वो बड़ा आड़ा टेढ़ा होता है. तो मेरे लिए सक्सेस इज, यू नो, बैलेंसिंग ऑल द डिफरेंट एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ. वाओ, इट्स लाइक, या इट्स लाइक हैविंग इट ऑल. यू मे बी 0 और यू मे बी 1, बट आर यू 1 इन एवरीथिंग? बिकॉज इफ यू आर 1 इन एवरीथिंग, यू कैन एस्पायर टू गो टूवर्ड्स 5 इन एवरीथिंग. सो सक्सेस फॉर मी इज ट्राइंग टू बैलेंस द व्हील ऑफ लाइफ. चलते हैं इस वजह से आराम से ये कह सकते हैं, या फिर आपके पास पैसा है इस वजह से कह सकते हैं. मेरे पास पैसा नहीं है, मेरे पास कुछ नहीं है, मैं ऐसा क्या करूं, मैं ऐसी क्या चीजें करूं. सो प्रॉब्ली करण, आप ये शेयर कीजिए कि 5 ऐसी चीजें आपने अपनी लाइफ में क्या की जिस वजह से आज जो आप हैं वो हैं. देखिए मैं, या तो बिफोर आई शेयर दैट, मैं आपसे कुछ शेयर करना चाहता हूँ कि मैं हमेशा ये सोचता हूँ कि यू नो, जब भी मैं बहुत हमारे स्पाउसेस जो है ना, वो हमारे लिए बहुत अच्छे इंडिकेटर्स हैं. यू नो, जब मैं बहुत उछलता हूँ, जब मैं अपने आप को बहुत सक्सेसफुल सोचता हूँ, तो मेरी वाइफ हमेशा मुझसे कहती है कि यू नो, शी हैड गिवन मी द स्टोरी ऑफ महाभारत. महाभारत में जब श्री कृष्ण अर्जुन का सारथी होता है और अर्जुन और कर्ण के बीच में जब लड़ाई होती है तो यू नो, दे शूट एरोज एट ईच अदर, एंड एवरी टाइम कर्ण शूट्स एन एरो, कृष्ण अप्लॉड्स. लेकिन अर्जुन कितना भी अच्छा तीर चलाए, कृष्ण भगवान उनकी तारीफ नहीं करते हैं. तो अर्जुन भगवान से पूछता है कि ये आप ऐसे क्यों कर रहे हो? तो वो कहता है कि देखो, आपके साथ सब कुछ है, आपके साथ मैं हूँ, धर्म है, यू नो, आप सही इसमें हो. कर्ण के पास कुछ भी नहीं है, लेकिन फिर भी देखो वो कैसे लड़ रहा है. ओके, और जब वो लड़ाई खत्म हो जाती है और जब वो कर्ण वध करता है, और जब अर्जुन, वो कृष्ण भगवान अर्जुन को बोलता है पहले आप रथ से उतरो, और फिर वो उतरते हैं, और जैसे वो रथ से उतरते हैं, वो रथ पूरा भस्म हो जाता है. तो यू नो, अर्जुन कहता है कि जस्ट बिकॉज आई वॉज, कृष्ण अर्जुन से कहता है, जस्ट बिकॉज आई वॉज विथ यू, आई वॉज एक्चुअली प्रोटेक्टिंग यू. अर्जुन ने तो आपके, कर्ण ने तो आपके रथ को कब का वो कर दिया था. ओके, सो आई बिलीव दैट सक्सेस इज नथिंग टू डू विथ यू, इट्स यू नो, इट्स ऑल द डिवाइन फोर्सेस, इट्स ऑल यू नो, थिंग्स आउटसाइड ऑफ यू दैट मेक्स यू सक्सेसफुल. राइट, सो व्हाट आर द 5 की थिंग्स व्हिच यू हैव डन? ओके, या सो if I look at what are the 5 key things I have done, ek to maine, you know, I have always seen life as an endless possibility. Bahut sare log mujhe kehte hain ki aap hopelessly optimistic bande ho, you know, aapko sab cheez mein optimism dikhta hai, lekin itne, I agree, main itne saalon, yeah, jo itne saalon se main jo training mein hu, maine jo life mein dekha hai, wo maine dekha hai ki sab logon mein bahut sari achhaiyan hote hain, lekin hamara human nature aisa hota hai ki hum logon ki buraiyan hi dekhte hain, ya jo cheez चल नहीं रही है वो देखते हैं. लेकिन अगर हम वो चीज पे ध्यान दें जो लोग अच्छे से करते हैं, तो दैट नॉट ओनली एम्पावर्स देम, बट इट्स आल्सो एम्पावर्स यू. सो आई थिंक दैट्स बीन माय फिलॉसफी ऑफ लाइफ, व्हिच आई थिंक इज वन. अगर मैं दूसरी बात कहूँ, मैं ये कहूंगा कि परफॉर्मेंस, मैं बहुत लाइफ में मैं बहुत ही परफॉर्मेंस ड्रिवन हूँ. मैं हमेशा सोचता हूँ कि
जब हम लोग लाइफ में कोई गेम खेलने के लिए उतरते हैं तो वी बेटर परफॉर्म यार। मतलब अगर मैं हस्बैंड हूं तो आई बेटर डू व्हाट अ हस्बैंड शुड डू, यू नो, और अगर मैं फादर हूं तो आई बेटर डू व्हाट अ फादर शुड बी डूइंग। सो आई थिंक राइट परफॉर्मेंस इज वेरी इंपॉर्टेंट। सो आई थिंक परफॉर्मेंस, फोकस ऑन यू ट्राई परफॉर्मेंस टू इज गिव वेरी योर इंपॉर्टेंट। 100% टू दैट पर्टिकुलर थिंग एब्सोल्यूटली डू योर बेस्ट। यू नो, अब मैं डू योर छह बेस्ट महीने से यहाँ पर चेस्टर में अकेला हूँ तो मैं यहाँ अपने आप कुक करता हूँ, यू नो, सो आई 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 एंजॉय कुकिंग। यू नो, आई मेक अ लॉट ऑफ वाह मिस्टेक्स बट आई आई एस्पायर टू रियली, यू नो, लर्न टू कुक सो दैट जब मैं देश वापस आऊंगा तो वाइफ और बच्चों के लिए एक अच्छा सा डिश बना के खिलाऊंगा उनको। सो आई थिंक वाह परफॉर्मेंस इज इनवाइट मी ओवर एज वेल श्योर। आई विल सर मी। आई होप यू What are सर्वाइव the माई third मील। thing? Yeah, third या thing. द थर्ड थिंग आई थिंक दैट्स इंपॉर्टेंट इन सक्सेस इज फॉर यू टू बी अ प्लेयर। यू नो, लाइक आई ऑलवेज बिलीव दैट लाइफ में यू शुड प्ले द गेम। यू नो, डोंट बी अ स्पेक्टेटर। स्पेक्टेटर अच्छा है, स्पेक्टेटर रहना मजा आता है, लेकिन वॉट विल मेक अ डिफरेंस इन द गेम इज द प्लेयर। स्पेक्टेटर कैन नेवर मेक अ डिफरेंस इन द गेम। ओके, सो बी अ प्लेयर। और मुझे ऐसा लगता है कि आम लोगों के साथ ऐसा होता है, और मेरे साथ भी कई बार ऐसा लाइफ में हुआ है कि मैं हमेशा अपने आप को प्लेयर बोलता हूं लेकिन मैं प्लेयर के भेद में स्पेक्टेटर हूं। यू नो, और वो बहुत डेंजरस है। हमको लगता है कि हम खेल रहे हैं रिलेशनशिप में, हमको लगता है कि हम 100% दे रहे हैं, लेकिन कई बार वो नहीं होता है। हम लोग देखते हैं स्पेक्टेटर की तरह हस्बैंड वाइफ रिलेशनशिप में। यू नो, मैं देखता हूँ वो कितना अच्छा करती है, वो क्या करती है, इस वजह कि मैं देखूं कि मैं उस रिलेशनशिप में क्या करूं। सो आई थिंक कैचिंग योरसेल्फ इज वेरी इंपॉर्टेंट। कैचिंग योरसेल्फ वाओ वेरी या वेरी गुड कैचिंग योरसेल्फ व्हेन आई एम बीइंग अ स्पेक्टेटर वर्सेस बीइंग अ प्लेयर इन माय गेम इज आई थिंक इंपॉर्टेंट। वेरी द वेरी फोर्थ, या द फोर्थ थिंग आई थिंक दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, और दैट आई थिंक आई एम प्रीटी गुड एट, और आई हैव लर्न टू बी स्किलफुल एट, इज लिसनिंग टू पीपल। यू वाह नो, कई बार हम लोग बात करते रहते हैं। यू नो, मैं जितना ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट प्रोग्राम्स भी लीड करता हूँ, यू नो, 8 घंटा बात करने के बाद आदमी थक जाता है, लेकिन जब हम किसी की बात 1 घंटा भी ध्यान से सुने तो या उसका जो एफर्ट लगता है किसी को सुनने का वो कहीं कहीं ज्यादा है। ज्यादा और लाइफ में, या और लाइफ में अक्सर जब हम किसी को सुनते हैं ना तो अपने आप उस एरिया में परफॉर्मेंस आता है। अगर रिलेशनशिप में एक दूसरे की सुने, अपने जॉब में अगर हम हमारे टीम मेंबर्स की, हमारी वर्कर्स की तकलीफें सुने, यू नो, तो उससे कई सारे मसलों का हल उसमें मिल जाता है। सो आई थिंक लिसनिंग इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। राइट फोर्थ इज लिस्टिंग फिफ्थ फिफ्थ फिफ्थ, ओके, नाउ दिस इज गोइंग टू बी टफ। वी हैव सो मेनी गॉड्स। ओके, राइट सो आई लाइक टू सीक थिंग्स इन लाइफ। सो यू नो, आफ्टर आई मूव, यू नो, इट्स क्वाइट फनी, 50 साल की उम्र में मैंने पहली बार जिंदगी में बंजी जंपिंग किया। ओके, तो इट वॉज लाइक, ओके, वेरी स्केर्ड ऑफ हाइट्स, मुझे हाइट से बहुत डर लगता है, लेकिन वो अपने डर को अपने साइड में रख के कोई चीज नया करना, यू नो, सीकिंग आउट समथिंग न्यू, राइट इज समथिंग दैट आई लव। विच इज वेरी प्रोफाउंड कारण बिकॉज असली में लोग यही नहीं कर पाते क्योंकि डर उनके आगे आ जाता है वो इतना बड़ा बन जाता है कि वो उसके आगे देख ही नहीं सकते एंड व्हेन यू फेस योर बिल्कुल फियर दैट्स द अमेजिंग दैट्स व्हाई यू आर सो सक्सेसफुल सीक्रेट रेसिपी शेयर करने के लिए थैंक यू नो करण वरीज। सो करण एक और चीज है जो बहुत इंपॉर्टेंट है अक्सर लोगों के साथ होती है कि वो प्रॉब्ली सही ट्रैक पे निकलते हैं या बहुत इंथुजियास्टिक होते हैं पर कहीं ना कुछ गड़बड़ हो जाती है या फिर कुछ प्रॉब्लम्स आ जाती हैं या फिर वो ऐसा कुछ कर देते हैं जिस वजह से व्हाट आर द एरियाज व्हिच वन शुड बी वेरी वेरी केयरफुल व्हाइल यू नो प्लानिंग समथिंग यू नो सक्सेस करने के लिए सक्सेस पाने के लिए वो कैसी गलतियां जो हैं वो हम ना करें जो मिस्टेक्स ना करें जो कि हमें यू नो ताकि हम बिना रोड पे पत्थर आए हुए हम एकदम स्मूथ जर्नी हो हमारी ऐसा क्या करें हम करें आई थिंक आजकल आजकल का इंस्टेंट जमाना है, सब लोगों को सब चीजें इंस्टेंट चाहिए, लोगों को सक्सेस इंस्टेंट चाहिए, लोगों को प्रमोशंस फास्ट चाहिए, पैसे जल्दी चाहिए। सो वी लिव इन अ वेरी इंस्टेंट वर्ल्ड एंड देयर इज नथिंग रॉन्ग इन दैट वर्ल्ड, इट्स अ ग्रेट वर्ल्ड, एक्सेप्ट दैट इट लीव्स पीपल वेरी अनहैप्पी मेनी अ टाइम्स।
तो मैं हमेशा बोलता हूँ, यू नो, व्हेन यू गो टू व्हेन यू क्लाइंब अ माउंटेन, यू नो, इफ फॉर दोज ऑफ यू हु हैव डन माउंटेनियरिंग वुड नो दिस, और व्हेन यू गो फॉर अ ट्रैक फॉर एग्जाम्पल एंड यू हैव टू क्लाइंब अ हाइट, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू लुक फॉरवर्ड कि हमारे सामने क्या है, और वो देखते रहो देखते रहो देखते रहो, और जब बहुत थक जाते हो तो एक बार नजर ऊपर देखो तो आपको दिखता है कि आपका वो विजन हो, मुझे वहां पहुंचना है। तो ये दोनों चीजें साथ साथ करनी चाहिए, यू नो, इट इज नॉट दैट यू जस्ट, आजकल लोग सिर्फ ऊपर देखते हैं और बोलते हैं यार बहुत ऊपर है बहुत ऊपर है, मैं नहीं चल पाऊंगा, मैं नहीं यो पहुंच पाऊंगा। आई एम सॉरी, यस योर वीडियो वाज नॉट देयर, यस यू कैन कंटिन्यू। सो यू नो पीपल लुक एट द टॉप एंड दे, लोगों को वहां तक पहुंचना है, लोग रास्ता देखते नहीं है, बस वही देख के यू नो या तो गिव अप कर जाते हैं, फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं। तो मैं ये सोचता हूँ कि लाइफ में कभी फ्रस्ट्रेट नहीं होना चाहिए, अपने को पेशेंटली, यू नो, वी शुड बी पेशेंट, एंड ऑल्सो आई थिंक वी शुड, यू नो, वी शुड ऑल्सो बी एबल टू टेक फेलियर। आई थिंक टूडे द बिगेस्ट चैलेंज दैट वी हैव इज दैट पीपल आर नॉट एबल टू टेक फेलियर्स, यू नो, वेदर इट इज अ स्मॉल किड, बिकॉज समवेयर एज पेरेंट्स आई ऑल्सो थिंक दैट हम लोग जिस तरह से हमारे बच्चे को बड़ा करते हैं कि तुम्हारे लिए सब कुछ संभव है, तुम सब कुछ कर सकते हो, हम लोग सब कुछ देते हैं उनको, लेकिन सक्सेस होना से ज्यादा जरूरी है आजकल बच्चों को सिखाना कि अगर आप सक्सेसफुल नहीं बने तो क्या, यू नो, सो टीच देम टू एक्सेप्ट फेलियर, टीच देम टू मूव अहेड विद फेलियर, यस, डिसअपॉइंटमेंट इज ओके बट मूव ऑन, यू नो, सो दैट्स अनदर थिंग आई थिंक इज इम्पोर्टेंट। Brilliant. द लास्ट थिंग आई वुड, या द लास्ट थिंग आई वुड से द मिस्टेक इज दैट, यू नो, पीपल, अब पीपल ऑलवेज मिस्टेक द पॉइंटर टू बी द पॉइंटेड। तो अगर मैं इसको कहूं कि अगर मैं आपको कहूं कि देखो वो चांद देखो, यू नो, तो अक्सर हम क्या देखते हैं, हम वो पॉइंटर को देखते हैं, हम उस व्यक्ति को देखते हैं, जैसे हम लोग कोई हम लोग लोगों से इंस्पायर होते हैं, यू नो, जैसे वो कहते हैं ना कि राम मत बनो, राम जैसा बनो, यू नो, तो गेट द डिस्टिंक्शन, वो सूत्र, वो राम ने क्या क्या किया उस पे ज्यादा ध्यान दो, राम पे ध्यान मत दो, राम की जिंदगी बहुत ही बदतर थी, यू नो, बचपन में उनको किंगडम से निकाल दिया गया, वनवास भेजा गया, वाइफ को किसी ने उड़ा के लेके गए, तो उनको, यू नो, सो राम, डोंट बी राम, बी लाइक राम, यू नो, गेट द वैल्यूज एंड वर्चुज, सो आई थिंक आई गेट इट, दैट्स ट्रू, वेरी इंपॉर्टेंट। वेरी वेरी नाइस। एनीथिंग, तो ये जो मैं सुन रही हूँ, सो आई एम एक बीच में आपने कॉन्वर्सेशन कही, आई आई जस्ट गॉट गूज बम्प्स। एंड ये बात बिल्कुल सच है कि हम अक्सर वो जो जब देख रहे होते हैं ना, तो लोग क्या करते हैं, वो देखते हैं इतना ज्यादा जाना है ऊपर, ओ हो, और वहीं पे पसीने छूटने लग जाते हैं और वहीं पे सब कुछ छोड़ देते हैं कई बार। ठीक है, सो ट्रू, वेरी दैट्स वेरी प्रोफाउंड फॉर मी, क्योंकि मेरे साथ भी अक्सर ऐसा होता है, फिर मैं अपने आप को खींच के किसी तरह लेके आती हूँ। बट नोइंग समथिंग इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी नाइस। तो करण, आप हमारे व्यूअर्स के लिए क्या शेयर करना चाहेंगे कि वो उनकी उनके लिए सक्सेस रेसिपी क्या हो सकती है? क्योंकि जैसे आपने कहा कि राम को मत देखो, राम के चरित्र को देखो, उनकी चीजों से सीखो, तो ये जर्नी है करण की। तो लोग क्या कर सकते हैं, एक मैंगो पीपल, एक आम आदमी, एक कॉमन पर्सन क्या कर सकता है अपनी लाइफ में, जो जिनको अभी नहीं नजर आ रहा, उन्हें अभी नहीं नजर आ रहा कि उन्हें सक्सेस के लिए क्या करना चाहिए, तो ऐसा वो क्या करें? आई थिंक द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज दैट, यू नो, पीपल शुड फॉलो देयर पैशन। आई नो दिस इज इजिली सेड, ये कहना बहुत आसान है लेकिन कभी कभी करना बहुत मुश्किल है, लेकिन मैं अपने जिंदगी के तजुर्बे से ये कह सकता हूँ कि अपना पैशन फॉलो करो यार, यू नो, जस्ट गो आफ्टर योर पैशन, यू नो, एक बार वॉट वेक्स यू अप इन द मॉर्निंग, यू नो, वॉट इज दैट वन थिंग दैट अलाउज यू टू कीप योर वन फुट इन फ्रंट ऑफ द अदर, यू नो, वॉट इज दैट थिंग दैट ड्राइव यू, यू नो, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर पीपल टू फॉलो देयर पैशन, डू वॉट दे थिंक इज द मोस्ट द, यू नो, द राइट थिंग फॉर देम टू डू। द अदर थिंग आई ऑल्सो थिंक इज इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू बी पेशियंट, लाइक आई सेड अर्लियर, यू नो, बी पेशियंट इन वॉट यू आर डूइंग, सक्सेस विल कम। यू नो, हमने कई सारी स्टोरीज देखे है वेर, यू नो, देर इज द स्टोरी अबाउट 3 feet away from gold, a man was digging and digging and digging, and you know, and then he
एंड देन ही स्टॉप डिगिंग एंड विद इन हमें मुझे कैसे पता चलेगा कि मैं जिस रास्ते पे जा रही हूँ वो सही है? ये बहुत बहुत इम्पोर्टेंट चीज है. मुझे कैसे पता चलेगा जिस रास्ते में जा रही हूँ आगे 3 मिनट बाद या 3 फीट के बाद मुझे सोना मिलेगा कि नहीं मिलेगा? एंड अक्सर लोग इसमें वो हो जाते हैं. ऐसे में क्या कर सकते हैं? मुझे ये भी लगता है कि देखो, हम लोग कई बार ना वो कंटेंट पे बहुत फोकस करते हैं. जैसे कि मुझे देखो, दो चीजें हैं इसमें. एक तो है कि यू नो, यू शुड फॉलो योर पैशन, यू शुड बी पेशेंट एंड यू शुड फॉलो योर पैशन. यू नो, आई डोंट हैव अ प्रॉब्लम इफ यू स्टॉप 3 फीट बिफोर यू गेट द गोल्ड, एज लॉन्ग एज यू हैव नॉट गिवन अप. ओके, एज लॉन्ग एज यू आर सेइंग वाओ, आई डिड माय बेस्ट, आई ट्राइड माय बेस्ट, आई डिडंट गेट इट, आई एम मूविंग ऑन, नो प्रॉब्लम. ओके, गोल्ड और नो गोल्ड, इट डजंट मैटर. ओके, सो हम लोग ना कंटेंट पे बहुत फोकस करते हैं, और जितना ज्यादा हम लोग औरों के लिए कुछ करें उतना ज्यादा हमको सेटिस्फेक्शन मिलता है लाइफ में. तो अगर मैं आपको एक एग्जांपल दूं सुरभि, तो यू नो, अगर आप अपनी आंखें बंद करो और सोचो कि आपको आपका लाइफ का हैप्पीएस्ट मोमेंट क्या था, सो व्हाट आई वाज योर गेस हैप्पीएस्ट मोमेंट इन? सो दैट टू गिविंग बर्थ्स टू माय किड्स. Yeah, absolutely. And that has got nothing to do with money. That has got nothing to do with fame. That has got nothing to do with any of that. You know, our True. happiest moments in life are, you know, nothing to do with success as such. You know, like it's you know, and just the joy of bringing to life on this earth, you know, who are an extension of you. That's the feeling of parenthood, right? Absolutely. So yeah. So I think You're absolutely right and very very profound. पेचक मिलते हुए इतनी खुशी नहीं होती लेकिन जो अपने आप से जुड़े होते हैं या फिर आप किसी के लिए कुछ करते हैं उसमें ज्यादा खुशी होती है. You're right, absolutely right. एब्सोल्युटली. अगर मैं अपने लाइफ में देखूं तो द हैप्पीएस्ट मोमेंट्स ऑफ माय लाइफ हैव बीन एवरी टाइम आई फेल्ट लाइक आई हैव कंट्रीब्यूटेड टू समवन. यू नो, इट कुड बी व्हाट एवर कॉज इट इज, यू नो, एंड यू नो, वट एवर कॉज इट इज दैट आई कॉन्ट्रीब्यूटेड फॉर, जितना छोटा से छोटा चीज ही क्यों ना हो, बट दैट वॉज द टाइम दैट आई हैव रियली फेल्ट हैप्पी एंड फुलफिल्ड. तो ग्रेट, अमेजिंग. थैंक यू सो मच करण, इतनी वैल्यूएबल चीजें शेयर करने के लिए. बिकॉज एक चीज मैं जानती हूँ कि जब मैं आगे बढ़ रही थी, मैंने कुछ लोगों को फॉलो किया, कुछ लोगों के वीडियोस देखे, कुछ लोगों को सुना, और ट्रस्ट मी, मेरी जो जर्नी थी वो लंबी से थोड़ी सी छोटी हो गई, क्योंकि जो उन्होंने किया मैंने उसको फॉलो करने की कोशिश की. दैट्स व्हाई दिस सीरीज इज बोर्न ऑल्सो, बिकॉज आई थॉट दैट यू नो हाउ आई गॉट थिंग्स मे बी अदर पीपल कैन गेट इट टू. तो थैंक यू Awesome. सो मच करण फॉर टेकिंग आउट योर टाइम. And I know that it's not easy right now for you. You're a very busy person. Thank you so No. much for coming on the series. Thank you, And for Sarvi. Thank you so viewers, much. we'll share the description of Karan Hari, that what he has done. इन्होंने बहुत सिंपल सा इंट्रोडक्शन अपनी लाइफ का शेयर किया है, जो कि सक्सेस जो बहुत ही छोटा है सुनने में, लेकिन ही हैज डन सम अमेजिंग वर्क, some amazing notable things. And by the way, he's one of my coaches and I got inspired from him, and I keep on, you know, whenever I see him I feel touched, moved and inspired. कि ये ऐसे कैसे पॉसिबल है, हाउ दिस पर्सन हैज सो मच ऑफ यू नो, इतना टाइम कहाँ से आता है, इतनी सारी चीजें कैसे करते हैं? ही इज करेंटली व्हाट एवर हिज एज इज, आई एम नॉट गोइंग टू से अबाउट, दो ही हैज सेड दैट हिमसेल्फ, बट ही इज लर्निंग संस्कृत राइट नाउ. Why? Because this is what he wants to do always. So never stop learning is what his mantra is. That's why he's so successful. So thank you so much, Karan, again. Thank you so much for Thank being you. here with us. Thank you for sharing your wisdom with us. Thank you. Have a great day. Thank Thank you, you so Sarvi. much. Bye bye. Thank you. Bye. Bye.